टमाटर नहीं दोगे तो पुलिस बुलाऊंगा। जी हां, उत्तर प्रदेश से एक ऐसा वीडियो सामने आया है जिसे देखकर लोग अपनी हंसी नहीं रोक पा रहे, क्योंकि यहां एक पालतू तोता टमाटर न मिलने पर सीधे पुलिस बुलाने की धमकी देने लगा। मामला उत्तर प्रदेश के बहराइच का बताया जा रहा है। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे वीडियो में एक पालतू तोता अपने मालिक से बार बार टमाटर मांगता हुआ सुनाई देता है, लेकिन जब मालिक टमाटर देने से मना कर देता है तो तोता तुरंत गुस्से में कहता है, टमाटर दो नहीं तो पुलिस बुलाऊंगा। पुलिस पुलिस। टमाटर दो। नहीं मिलेगा। टमाटर दो। बिल्कुल नहीं मिलेगा। पुलिस बुलाऊंगा। पुलिस पुलिस।